क्या आपको पता है अगर 20 लौंग, 10 बड़ी इलायची और उसको एक पैन में डालकर धीमी आंच पर भून लिया जाए कि जब तक ये सिक ना जाए अच्छे से, फिर ठंडा हो जाने के बाद एक मिक्सी जार में डालकर इसका फाइन पाउडर बना लिया जाए, या फिर आप इमाम दस्ते में भी कूट सकते हैं। फिर एक छन्नी की सहायता से इसे अच्छे से छान लिया जाए, फिर एक कटोरी में डालकर इसमें शहद मिला लिया जाए और इसे अच्छे से जब तक मिलाएं जब तक ये सारी चीजें अच्छे से मिक्स ना हो जाए। तो आप घर पर ही बना सकते हैं ऐसी दवाई कि आपको डॉक्टर के पास जाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। किसी का गला खराब हो या खांसी या फिर बहुत ज्यादा ठंड लग गई है तो आज की वीडियो उनके लिए है। इस रेमेडी को आप बनाकर 1 हफ्ते के लिए स्टोर कर सकते हैं और रात को सोते समय आधा चम्मच खा के सो जाइए। और हाँ, कमेंट जरूर करें और सब्सक्राइब किए बिना मत जाना।